जी, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने मेडिकल नॉलेज यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप इस टैबलेट को देख रहे हो। ये डीपीसी नाम से टैबलेट मेडिकलों पर मिलती है, जिसमें डाइक्लोफेनेक, पोटेशियम, पैरासीटामोल, सिट्राजिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड मैग्नीशियम ट्राइसिलिकेट टैबलेट। ये इसमें साल्ट होता है, जिसमें डाइक्लोफेनेक पोटेशियम 50 mg होता है, पैरासीटामोल 325 mg होता है, सिट्राजिन 5 mg होता है, मैग्नीशियम ट्राइसिलिकेट 100 mg होता है। दोस्तों ये एंटी कोल्ड टैबलेट है, जो खांसी, जुकाम, ठंड, बुखार, दर्द आदि में काम आने वाली टैबलेट है।